नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अब तक के मौसम अपडेट में। उत्तराखंड में ओलावृष्टि की संभावना है। वहीं हम मैदानी इलाकों की बात करें तो पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और उत्तर प्रदेश, राजस्थान में हल्की बारिश हो सकती है। गुजरात में भी हल्की फुल्की बारिश की उम्मीद कर सकते हैं। उप हिमालय क्षेत्र, पश्चिमी बंगाल और उत्तर पूर्व भारत में गरज चमक के साथ मध्यम बारिश की संभावना है। अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और सिक्किम में भारी बारिश की उम्मीद है। यह थे अब तक के मौसम अपडेट। अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जल्दी मिलेंगे मौसम के नए अपडेट के साथ। नमस्कार।